ड्रैगर का न्यूनेटल वेंटिलेटर। अब हमने इतने सारे वेंटिलेटर देखे, ये वेंटिलेटर की खासियत क्या है? ये खास ट्रांसपोर्ट के लिए बना है ना? बाकी जो वेंटिलेटर होते हैं हमारे, वो अगर वाइब्रेशन के ऊपर जाएगा, अगर रास्ता ख़राब है, ऊपर नीचे होता है तो वो डैमेज हो जाएगा। ये स्टर्डी बना है और ख़ास ट्रांसपोर्ट के लिए बना है। तो इसकी क्या खासियत है कि ये कितने भी झटके पड़े, कुछ पड़े, इसमें प्रॉब्लम नहीं आता। ये इसकी खासियत है। तो ऐसा नहीं है कि हम कोई भी वेंटिलेटर उठा के एम्बुलेंस में रख दें और उससे बच्चे को वेंटिलेट करें। उसके कुछ स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट होते हैं, वो ये वेंटिलेटर पूरा करता है। वैसे ही मॉनिटर्स होते हैं, मॉनिटर भी ट्रांसपोर्ट वाले अलग होते हैं, क्योंकि इतना जो एम्बुलेंस ऊपर नीचे होगी रास्ते खराब होने के कारण, उसमें उसको डैमेज होने के चांसेस रहते हैं। तो ये ड्रैगर का वेंटिलेटर है। इसमें इंक्यूबेटर है बच्चे के लिए, वार्मर एक तरह का, ये वेंटिलेटर है और पीछे में सक्शन मशीन है। ठीक, तो इसको ऑन करने के लिए प्लग है जो हमने पीछे में लगा दिया, उसके बाद में ये ऑन हो जाता है। अगर आपके एम्बुलेंस में पावर सप्लाई है तो उसमें ये कनेक्ट हो जाता है। एम्बुलेंस में जो जितना वोल्ट काम को मिलता है उसमें ये चल जाता है। अगर किसी कारण से एम्बुलेंस में पावर सप्लाई नहीं है तो इसका लाइफ कितना है बैटरी का? 3 घंटे का। तो उससे ज़्यादा आप इससे ट्रैवल नहीं कर सकोगे, है ना, बैटरी के साथ, मतलब कंप्रेसर के साथ, है ना। तो ये बैटरी इसकी चार्जेबल है, इसको आप चार्ज करके रख सकते हो। एक बार चार्ज किया तो 3 घंटा तक ये वेंटिलेट कर सकता है। उसके बाद जब भी हम पेशेंट लेके जाएंगे तो हमको ये समझना है कि इसकी कैपेसिटी कितनी है। इसमें बहुत बड़ा बच्चा वेंटिलेट नहीं होता है। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा हम 5 किलो का बच्चा वेंटिलेट कर सकते हैं जो इसमें आ जाए, है ना। इससे बड़ा बच्चा इसमें आएगा भी नहीं। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी है जिसको यूज़ करके हम बाकी बच्चे को सपोर्ट कर सकते हैं। जैसे इसमें हाई फ्लो हम दे सकते हैं, कैसे करेंगे वो दिखाएंगे। तो जब भी इसमें बच्चे को लेके आना है तो एक तो इंक्यूबेटर, दूसरा वेंटिलेटर। इंक्यूबेटर को ऑन करने के लिए यहाँ से ऑन का बटन दिया हुआ है, ये कंट्रोलर लिखा है यहाँ पे। अगर ऑन करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। अब जो भी टेम्परेचर सेट करना है आपको एयर का, यहाँ पे आप एयर का टेम्परेचर सेट कर सकते हो और ये जो बेबी का टेम्परेचर यहाँ पे डिस्प्ले होगा। यहाँ पे लिखा भी है बेबी टेम्परेचर मॉनिटर एंड एयर टेम्परेचर। जब ये ग्रीन है तब आप इसको एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। जब ये ग्रीन है, जब ये ग्रीन ऑफ हो जाएगा, यहाँ पे लिखा है सेट टेम्परेचर, इसको आप एडजस्ट कर सकते हो। 36 पॉइंट पर मैंने सेट किया है। उसके बाद में जब ये ग्रीन चला गया तो ये एक्चुअल टेम्परेचर अभी का बता रहा है, मतलब अभी का एयर का टेम्परेचर क्या है। और ये जो प्रोब जहाँ पे पड़ा है वहाँ का टेम्परेचर दिया। अगर बच्चे को लगा है तो बच्चे का टेम्परेचर दिखाएगा। तो क्योंकि 28 पे है तो अभी हीट कर रहा है, हीटर ऑन रहेगा बच्चे का। कब तक? ये यहाँ का एयर का कब तक? जब तक कि ये टेम्परेचर 36.5 नहीं हो जाता। फिर वो उस हिसाब से हीटर को एडजस्ट करेगा कि अंदर का टेम्परेचर 36.5 है। अगर आपको उससे कम ज़्यादा करना है तो उतना आप कर सकते हो। बहुत ज़्यादा टेम्परेचर इसमें नहीं रखना है आपको, क्योंकि बच्चा अगर ओवर हीट हो गया तो उसके कारण अलग प्रॉब्लम्स शुरू हो जाएंगे। तो हम जनरली 36.5 पे उसको एडजस्ट करते हैं। ये हीटर दिखा रहा है यहाँ पे, जैसे मैंने बताया ना कि क्योंकि अभी एयर टेम्परेचर 28.2 है और हमने सेट किया है 36.5 पे, तो ये हीटर अभी फुल है। और ये जैसे जैसे इसका टेम्परेचर वहाँ पे रीच करेगा, ये उसको एडजस्ट कर लेगा। अभी ये अलार्म दिखा रहा था, क्योंकि एक तो टेम्परेचर था और ये पावर फेलियर का अलार्म दिखा रहा था, क्योंकि यहाँ पे इसमें स्विच दिया हुआ है। मैं बताऊंगा वो स्विच कौन सा है। वो स्विच अगर बंद हो तो वो बैटरी मोड पे चला जाता है। तो ये जहाँ पे दिखा रहा है अभी, ये मोड कौन सा है? नहीं, ये एसी मोड पे है। मतलब जो हमने प्लग लगाया है उसके ऊपर वेंटिलेटर चल रहा है। अगर आप वेंटिलेटर यूज़ नहीं कर रहे तो वो चार्ज होती रहेगी बैटरी। इसकी ये बटन अगर मैं बंद कर दूँ तो अभी ये बैटरी पे आ गया। तो मतलब अभी ये बच्चा जो है, जो काम कर रहा है इंक्यूबेटर, ये बैटरी पे काम कर रहा है। आपकी बैटरी धीरे धीरे कम होने लगेगी, ठीक है। तो जब भी आप एम्बुलेंस में, अगर आपके पास प्लग है, पावर प्लग है, तो ये बटन को ऑन रखना है, इसको इस पे रखना है ताकि ये बैटरी चार्ज होती रहे, ठीक है। तो ये हमेशा याद रखना। नहीं तो कैसा होगा, अगर आपका लंबा सफ़र है, अगर आप कहीं दूर जा रहे हैं 5 घंटे के ट्रैवल में, तो बीच में ही इसकी बैटरी बंद हो जाएगी और आपको लगेगा कि, अगर आपको पता नहीं है तो ये सोचोगे कि बंद क्यों पड़ गया, बंद क्यों पड़ गया। तो एक्चुअल में आपने उसको बैटरी मोड पे चलाया था, ठीक है।
तो यहाँ पे पावर फेलियर जो दिखा रहा था वो दिखा रहा था कि एसी सर्किट काम नहीं कर रहा, आपका वेंटिलेटर, आपका इंक्यूबेटर बैटरी पे काम कर रहा है करके। तो ये हो गया सेटिंग। इसके अंदर एक प्रोब लगा हुआ होता है, बेबी के ऊपर रखना है जैसे हम बाकी वार्मर्स में यूज़ करते हैं वैसे। ये ह्यूमिडिफायर नहीं है ना, इसमें एयर टेम्परेचर कंट्रोल होता है, इसलिए इसके अंदर पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके अंदर एक ट्रे रखा हुआ होता है, पैनल को अगर हम ओपन करें तो ये ट्रे, यहाँ पे हम देखें तो एक फ़िल्टर है, ये येलो कलर का जो फ़िल्टर दिख रहा है ना, इसको देखना है। अगर ये बहुत डर्टी हो गया तो इसको चेंज करना होता है, ठीक है। तो इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, ये इसके ऊपर आप निकाल के इसको क्लीन कर सकते हो बैसिलोसिड से, ये ट्रे अंदर से पूरे सारी चीज़ें क्लीन कर सकते हो और उसके बाद में इसको स्टरलाइज करके रीयूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसको स्पिरिट वाले चीज़ों से साफ़ नहीं करना है तो इसकी ट्रांसपेरेंसी चली जाएगी। इसको आपको बैसिलोसिड से या फिर दूसरी चीज़ें जो इसके लिए रिकमेंडेड है उसी से क्लीन करना है, अदरवाइज़ ये इसकी ट्रांसपेरेंसी चली जाएगी। इसके बाद जो दूसरा पार्ट है इसका वो है वेंटिलेटर। अब वेंटिलेटर ऑन करने के लिए ये दिया है वेंटिलेटर गैस सोर्स। जब तक कि ये ऑन नहीं करोगे इसमें गैस नहीं आएगा। गैस मतलब ऑक्सीजन और एयर दोनों का ब्लेंड होगा और ये FiO2 यहाँ से हम एडजस्ट करेंगे। जैसे अब ये 40 दिया हुआ है, 50, 60 या फिर 30, इस हिसाब से जैसे हम एडजस्ट करेंगे उस प्रोपोर्शन में वो ऑक्सीजन और एयर को मिक्स करेगा, है ना। और जब मैं इसको ऑन करूँगा तभी ये सारी चीज़ें ऑन होगी। ये जो स्विच दिया हुआ है ये कंप्रेसर का है। अब कंप्रेसर का काम क्या है ना, जैसे आपने ऑक्सीजन तो कनेक्ट कर दोगे एम्बुलेंस में, मोस्ट ऑफ द एम्बुलेंस में ऑक्सीजन होता है, लेकिन अगर समझो एयर का पॉइंट नहीं है, एयर का पॉइंट कहाँ से लाओगे, तो वहाँ पे कंप्रेसर काम करता है। तो ये वेंटिलेटर का कंप्रेसर काम करके जितना फ्लो आप रखोगे उस हिसाब से एयर फ्लो जनरेट करेगा, है ना। तो इसमें आप देखोगे कि इसका आवाज़ आएगा, बंद हो जाएगा। जितना आपने फ्लो सेट किया है उससे अगर वो नीचे जाने लगा तो एक आवाज़ आएगा, वो कंप्रेसर का है, वो उतना फ्लो जनरेट करके फिर से उसको जितना आपने सेट किया है उस पर दिखाएगा। तो इसको ऑन करने के लिए यहाँ से मैंने गैस फ्लो ऑन कर दिया, ठीक है। और फिर जैसे मैंने देखा यहाँ पे फ्लो नहीं आ रहा है अभी भी। क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि हमारा कंप्रेसर ऑन नहीं है। तो इसको जैसे ही ऑन करेंगे थोड़ी देर के लिए बीप आएगा, फिर वो चला जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद में आप फ्लो एडजस्ट कर सकते हो। नॉर्मली जो हम नियोनेट लेके जाते हैं उसके लिए 8 लीटर का फ्लो सफिशिएंट है। तो आपको दोनों 8 पे रखने की ज़रूरत नहीं है, या तो आप एक ही को 8 पे रखिए या 4 पे 2 रखिए। किसी बच्चे का अगर चेस्ट टाइट है या फिर बड़ा बच्चा है और उसको ज़्यादा फ्लो लग रहा है तो आप 12 का रख सकते हैं, है ना। तो उस हिसाब से आपको फ्लो बढ़ाना है कि बच्चे का चेस्ट टाइट हो जाए। अभी हमने देखा कि ये आवाज़ कर रहा है, क्यों? क्योंकि ये फ्लो को यहाँ पे मेंटेन कर रहा है। अभी बंद हो गया, तो जैसे ही बंद हो गया ये पॉइंट थोड़ा थोड़ा नीचे आने की कोशिश करेगा, और जैसे ये नीचे आएगा ये कंप्रेसर फिर से ऑन होके इसको ये दो। तो इस कंप्रेसर का काम क्या है? वो बस एयर जनरेट करके उसको उतना फ्लो मेंटेन कर रहा है। जावेद भैया एयर फ्लो लगा दो अभी। अगर ये वेंटिलेटर आपने ऐसी जगह पे यूज़ किया जहाँ पे सेंट्रल एयर है ना, एयर कंप्रेसर बाहर में है, और उसमें अगर अटैच कर दिया तो ये कंप्रेसर नहीं बजेगा, है ना। हम लगा के देखते हैं, हो गया कनेक्ट। तो देखो अभी ये आवाज़ नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि वो कॉन्स्टेंटली 8 पे मेंटेन कर रहा है। क्यों? क्योंकि हमने इसको सेंट्रल फ्लो को अटैच कर दिया, सेंट्रल एयर को, कॉम्प्रेस्ड एयर को अटैच कर दिया। अभी मैं कंप्रेसर बंद भी कर दूं तो भी आपका वेंटिलेटर काम कर रहा है। क्यों? क्योंकि आपने सेंट्रल एयर फ्लो को लगा दिया। इस बटन का काम सिर्फ ये एयर जनरेट करना है, फ्लो जनरेट करना है, ताकि आपका वेंटिलेटर काम कर सके। इसके बाद में इसमें 2 ही मोड है, एक दिएगा CMV, है ना, CMV मोड है और एक CPAP मोड है। इसमें बहुत ज़्यादा जो हमारे SIMV और बाकी सारी चीज़ें हैं वो नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अगर बच्चा एम्बुलेंस में हिल डुल रहा है, सारी चीज़ें हिल रही है, तो वो बच्चे का रेस्पिरेटरी एफर्ट सेंस नहीं कर पाएगा, इसलिए इसमें बेसिक मोड ही दिया हुआ है। तो अगर कोई बेबी अच्छे से रेस्पिरेशन ले रहा है, सिर्फ आपको CPAP देना है, तो आप उसको CPAP पे जा सकते हैं। CPAP पे जाने के बाद यहाँ पे कुछ नॉब्स हैं, उससे आप उसको एडजस्ट कर सकते हो। जैसे इसको मैं पीप ज़्यादा कम कर सकता हूँ। अगर मुझे 7-8 का पीप चल रहा है तो मैं उसको 8 पे पीप एडजस्ट कर दूंगा और पीप देते हुए ट्यूब को कनेक्ट कर दूंगा, तो बच्चा उस पर रेस्पिरेशन ले सकेगा, उसको कंटिन्यूस CPAP मिलेगा। अब ये 5 पे एडजस्ट हो गया।
अब इसका ये एक्सपिरेटरी लिम्ब को अगर हम ब्लॉक कर दें, है ना, तो जो वैल्यू आ रहा है वो तुम्हारा मैक्सिमम प्रेशर है जो हम एडजस्ट कर सकते हैं इसके हिसाब से। ये इसके पीछे एक पॉप ऑफ वॉल है ना, वो पॉप ऑफ वॉल को रोटेट करके आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ये तुम्हारा सेफ्टी मैकेनिज्म है। मैक्सिमम जो प्रेशर बोलते हैं ना कि बहुत ज़्यादा गलती से बच्चे को बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं जाना चाहिए, वो आप इसको यहाँ पे लिमिट कर सकते हैं। ये अभी 70 है, अगर आप पॉप ऑफ वॉल को थोड़ा सा रोटेट करके कम करोगे तो उसको धीरे धीरे 60 पे 50 पे आप लाके रख सकते हो। वेंटिलेटर पे ये प्रेशर कितना रहता है? 40 के करीब रहता है ना। तो इस हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। तो आपको हमेशा इस पे ध्यान रखना है कि इसका प्रेशर कितना जा रहा है। अगर आपके यूनिट में अगर कुछ ऐसे गाइडलाइंस है कि वेंटिलेटर का मैक्सिमम प्रेशर इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो आप उसको इस तरीके से एक्सपिरेटरी लिम्ब को होल्ड करके पॉप ऑफ वॉल यहाँ पे जो है, सिस्टर दिखा सकोगे, है ना, ये जो पॉप ऑफ वॉल है इसको एडजस्ट करके आप इस तरीके से उसको एडजस्ट कर सकते हैं। वही अगर आपको इसके प्रेशर्स, अगर आपको प्रेशर वेंटिलेट करना है पेशेंट को, तो आपको CMV मोड पे जाना पड़ेगा, है ना। और CMV मोड पे जाने के बाद आप यहाँ से पीप एडजस्ट कर सकते हो। तो पीप कैसे दिखेगा वो हमको यहाँ पे डायल पे देखना है कि ये डायल ऊपर जाके और नीचे जब आ रहा है तो मिनिमम कितनी इस पे आ रहा है, वो उसका PEEP है ना। तो जैसे अगर मैं इसको मूव करूँगा तो ये बढ़ गया 10 हो गया, है ना। तो अभी 10 का PEEP जा रहा है। अगर मैं इसको धीरे धीरे कम करूँ तो ये 5 पे आ जाएगा। तो बच्चे का कंडीशन देख के जो कंसल्टेंट बताएंगे या फिर जो बच्चा आप जहाँ से लेके जा रहे हैं उसका जो सेटिंग चल रहा होगा उस हिसाब से आपको PEEP एडजस्ट करना है। ये इसमें अगर आपको प्रेशर PIP अगर करना है, पॉजिटिव इंस्पिरेटरी पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर अगर एडजस्ट करना है तो आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। तो जैसे अभी जा रहा है 18 का, मुझे थोड़ा ज़्यादा चाहिए, तो अभी जा रहा है 22 का, है ना। तो यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं। किसी बच्चे में आपको दिख रहा है कि चेस्ट राइज नहीं हो रहा है या फिर आप कर नहीं पा रहे, तो आप थोड़ा सा फ्लो बढ़ा सकते हो। वैसे इसमें कोई अगर बच्चा बड़ा है या फिर पीप ज़्यादा देने के कारण उसका फ्लो कम पड़ रहा है तो आप उसका फ्लो बढ़ा सकते हैं। तो ये PIP आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। अब इसमें मेन प्रॉब्लम क्या आता है कि वेंटिलेट कहाँ पे सेट करें। यहाँ पे वेंटिलेट का बटन नहीं है। हम नियोनेट में 0.4 सेकंड का इंस्पिरेटरी टाइम TI जो बोलते हैं वो फिक्स करते हैं। अगर कोई थोड़ा सा बड़ा बच्चा है, आपको ज़्यादा चाहिए, तो आप 0.5 भी कर सकते हैं। लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट अगर न्यूबॉर्न है तो हम 0.4 पे ही इसको रखेंगे। अगर स्पेसिफिक इसमें कोई कंसल्टेंट बोलता है तो यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे अगर मैंने 0.6 का एक्सपिरेटरी टाइम सेट कर दिया तो 0.4 प्लस 0.6 1, तो 1 सेकंड में एक ब्रीथ जा रहा है ना। वो 1 सेकंड में 0.4 इंस्पिरेशन जा रहा है और अगले 0.6 सेकंड में एक्सपिरेशन जा रहा है। तो इसका 1 सेकंड में एक ब्रीथ जा रहा है बच्चे को, मतलब टोटल वेंटिलेट कितना हो गया उसका 60 का, है ना। तो अगर आपको ब्रीथ रेट कम देना है तो आपको एक्सपिरेटरी टाइम बढ़ाते जाना है। अगर समझो मैंने ये कर दिया तो आपने देखा कि उसका वेंटिलेट कम हो गया। तो बच्चे के कंडीशन के हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हो। अगर कोई बच्चा बहुत स्टेबल है अदरवाइज और उसको बहुत ज़्यादा रेस्पिरेटरी रेट की ज़रूरत नहीं है तो ऐसे कंडीशन में आप एक्सपिरेटरी टाइम थोड़ा सा ज़्यादा रख सकते हैं। अदरवाइज बाय डिफ़ॉल्ट आपको अगर आपने 0.6 किया तो वो 60 पर सेकंड से ब्रीदिंग बच्चे को जाएगा ही जाएगा, ठीक है। ये और कहीं पे डिस्प्ले नहीं होता, ये वेंटिलेटर में आपको ही देखना है ना, कि ये डायल कितनी बार ऊपर जा रहा है, जब वापस आ रहा है तो PEEP कितना है और जो मैक्सिमम जा रहा है वो PIP कितना है। अब ये PIP कैसे सेट करेंगे, आपको बच्चे का चेस्ट राइज देख के सेट करना है, क्योंकि यहाँ पे टाइडल वॉल्यूम आपको दिखने वाला नहीं है ना। तो बच्चे का टाइडल वॉल्यूम देख के आप उसको ये वेंटी सेटिंग नहीं कर सकते। आपको ये बच्चे का चेस्ट राइज देख के ही इसको सेट करना है, क्योंकि अगर गाड़ी हिलती रहेगी तो वो टाइडल वॉल्यूम एग्जैक्टली मेजर नहीं कर पाएगा। इसलिए आपको चेस्ट राइज देख के सैचुरेशन मेंटेन है या नहीं है वो चेक के ही एडजस्ट करना पड़ेगा। अब ये सारी चीज़ों में प्रॉब्लम क्या है, बाकी चीज़ें नहीं मॉनिटर की तो समझेगा, लेकिन अगर समझो आपका ऑक्सीजन ख़त्म हो गया तो आपको पता कैसे चलेगा। एक तो फ्लो कम हो जाएगा, लेकिन अगर कंप्रेसर है तो वो उसको कॉम्पेंसेट कर रहा है। इसलिए उन्होंने ये दिया है परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन मॉनिटर करने के लिए, कि अगर आप इसको बंद कर देते हो
है ना, और कंप्रेसर ऑन कर देते हो। तो इसके बाद यहाँ से आप फ्लो एडजस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे कैलिब्रेशन दिया है, अभी ऑफ पे है, हाँ है ना, अभी ऑफ पे है। इसको आप एडजस्ट कर सकते हो, है ना, जैसे 1.4 पे हो गया, 1.5 पे हो गया, 1 हो गया, 2, 3, 4, 5, 6, 8। तो ये अभी 8 लीटर पर मिनट से फ्लो आ रहा है। कितना फ्लो आ रहा है? 8 लीटर पर मिनट से, क्योंकि ये मैंने 8 पे एडजस्ट किया है। यहाँ पे FiO2 हमने 40 पे एडजस्ट किया है, तो 40 के FiO2 से 8 लीटर पर मिनट से आपका फ्लो आ रहा है। तो इसको आप यूज़ करके हाई फ्लो नेज़ल कैनुला लगा सकते हैं, है ना। तो अगर किसी पेशेंट को आपको हाई फ्लो नेज़ल कैनुला पे लेके जाना है, नियोनेट है, तो ये आपको 15 लीटर पर मिनट तक के दे सकता है ना। उससे ज़्यादा नहीं दे सकता, लेकिन 15 लीटर पर मिनट तक के दे सकता है। बाकी इसको ऑफ रखना है। वेंटिलेटर का सोर्स, गैस सोर्स आपको बंद करना है, यहाँ से ऑपरेट होता है। दूसरा, 8 और 10 के बीच में फ्लो नहीं देगा। अगर मैं इसको बीच में करने जाऊँगा तो ये फ्लो बंद हो जाएगा। तो ये हमको याद रखना है, 9 देने की कोशिश मत करना, है ना। या तो 8 जाएगा या तो 10 जाएगा, ठीक है। तो उस हिसाब से आप इसको हाई फ्लो नेज़ल कैनुला करके, जो बच्चा अदरवाइज ठीक है, जिसको सिर्फ थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए, है ना, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में है, उसको आप हाई फ्लो नेज़ल कैनुला लगा के इसमें से ला सकते हैं। दूसरा, अगर आपको यूज़ करना है तो आप नियोपॉप भी इससे यूज़ कर सकते हैं। जो गैस सोर्स है उसको यहाँ पे एडजस्ट कर दो, आपका FiO2 एडजस्टेड है, आपका ये एडजस्टेड है, और आप उसको नियोपॉप से भी वेंटिलेट करते हुए या फिर सिपअप देते हुए ला सकते हैं। यहाँ पे डायल दिया हुआ है, ये डायल पे आपको जो सिलेंडर है, इसमें 2 सिलेंडर लगे हुए हैं, है ना, तो उसका प्रेशर दिखाता है। तो अगर ऑक्सीजन आपका सिलेंडर का कम हो रहा है तो आपको इसमें दिखाई देगा वो, ठीक। तो ये ऑक्सीजन के सिलेंडर यहाँ पे 2 लगे हुए हैं, और इसके साथ में ये है। अब यहाँ पे इसको फंसा के ये इस तरीके से, है ना, आप इसको ओपन कर सकते हो, ओपन क्लोज कर सकते हो। तो अगर आपके पास जो एम्बुलेंस में ऑक्सीजन सिलेंडर है वो ख़त्म हो गया, है ना, तो आपके पास बैकअप में यहाँ पे ऑक्सीजन सिलेंडर है, आप इसको यूज़ करके बच्चे को ला सकते हो। वो कितनी देर चलेगा वो डिपेंड करेगा कि आपने बच्चे का FiO2 कितना रखा है। अगर आपने 21% पे रखा है तो इसका काम ही नहीं है, लेकिन अगर समझो आपने 40-50 रखा है तो ये कुछ देर तक के अपने को सपोर्ट दे सकता है ना। तो ये की इसकी यहाँ पे हमेशा इसको इसी के साथ होनी चाहिए, इसके बगैर आप इसको ओपन नहीं कर सकोगे, ठीक। तो ये की होती है, ये याद रखना। तो ये इसका सक्शन मशीन है। ये पावर सप्लाई, यही बैटरी में से, इसी के बैटरी में से एक पावर सप्लाई यहाँ पे दिया हुआ है। ये अगर निकला रहा तो आपका बैटरी काम नहीं करेगा सक्शन, ठीक। और यहाँ पे एक डायल दिया हुआ है जिसमें प्रेशर्स है। जब आप इसको ऑन करते हैं तो यहाँ से आप उसका प्रेशर कम कर सकते हैं, ठीक है। तो जितना प्रेशर आपको चाहिए उतना आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। ये सक्शन इमरजेंसी के लिए है, तो अगर किसी टाइम पे अगर पेशेंट को लगा तो यहाँ पे, और ये सक्शन का पोर्ट इस जार में आ जाता है, और यहाँ से आप इसको एक ट्यूबिंग कनेक्ट करके, ये ट्यूबिंग पेशेंट को यूज़ कर सकते हैं सक्शन के लिए, ठीक। तो यहाँ पे सक्शन भी अवेलेबल है और वेंटिलेटर भी अवेलेबल है। इसमें अगर कभी आपको IV कैनुला डालने की ज़रूरत पड़ी या फिर आपको बच्चे को एग्जामिन करने में प्रॉब्लम हो रही तो एक लाइट भी है। इसको अगर ऑन करेंगे तो इसके अंदर एक लाइट भी है, लेकिन ये फोटोथेरेपी नहीं है ना, ये फोटोथेरेपी नहीं है, सिंपल लाइट है, एग्जामिनेशन लाइट है। तो इसको यूज़ करके भी आप दे सकते हैं। यहाँ पे एयर फिल्टर दिया हुआ है, तो एयर फिल्टर, इसके अंदर जब हम एयर फिल्टर चेक करते हैं तो उसके अंदर एक फ़िल्टर लगा हुआ है। तो अगर वो काला हो गया है तो उसको आपको चेंज करना है, क्योंकि अगर बहुत काला अगर हो गया तो जो इसका फंक्शन है वो अफेक्ट होगा, जो एयर का अंदर से सर्कुलेशन होना चाहिए वो बराबर से नहीं होगा। तो आपको ये फ़िल्टर चेंज करना होता है। ये यहाँ से ओपन कर सकते हैं इसको, तो उसके अंदर का फ़िल्टर चेक कर सकते हैं। अब ये यहाँ पे ये सारी ट्यूबिंग लगी हुई है इसकी। ये काय की ट्यूबिंग है? ये वेंटिलेटर की ट्यूबिंग है। तो जो बड़ा वाला ट्यूब है यहाँ पे, ये है इंस्पिरेटरी ट्यूब। रेड वाला जो है वो एक्सपिरेटरी है, और जो बीच वाला वाइट है वो प्रेशर ट्यूबिंग है ना। तो ये सेम कलर कोडिंग यहाँ पे आया हुआ है, अब बाद में देख सकते हैं। जैसे इंस्पिरेटरी यहाँ पे आया है, उसको हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। जो एक्सपिरेटरी पोर्ट था, जो रेड कलर का एक्सपिरेटरी पोर्ट है,
वो यहाँ पे कनेक्ट हो गया और यहाँ पे चला गया, और ये जो है ये प्रेशर ट्यूबिंग है। ठीक, तो इसी के इक्विवेलेंट अंदर में भी ट्यूबिंग है जहाँ पे ये कनेक्ट होता है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो सेम ट्यूबिंग यहाँ पे भी कनेक्ट होती है। ठीक है, तो इसको कहीं से ओपन करने की ज़रूरत नहीं है, ये इसके अंदर ही दिया हुआ है, यहाँ से आप कनेक्ट कर लो और बाकी की ट्यूबिंग अंदर से कनेक्ट कर लो, तो सेम ट्यूबिंग पेशेंट के पास में चली जाती है। तो ये इंस्पिरेटरी है, एक्सपिरेटरी है, और ये प्रेशर ट्यूबिंग है। तो इसका कनेक्शन अगर ऊपर नीचे भी होता है तो कोई इशू नहीं है, वो फिर भी काम करेगा, है ना। लेकिन ये प्रेशर ट्यूबिंग बराबर कनेक्ट होना चाहिए। कहीं पे भी अगर लीक है तो ये काम नहीं करेगा, तो आपको हर बार लीक देखना है। दूसरा, ये यहाँ का पोर्शन खुला रहता है, ये इसको कहीं पे अटैच नहीं करना है ना। ये एक्सपिरेटरी पोर्ट है, यहाँ से वो बाहर आ रही है, तो इसको कहीं पे अटैच करने की ज़रूरत नहीं है आपको। और ये कलर कोडिंग आप यूज़ कर सकते हैं कि कौन सी ट्यूबिंग कहाँ से डिस्कनेक्ट हुई है, तो उस हिसाब से आप कलर कोडिंग के हिसाब से कर सकते हैं।